हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब। ये नेकलेस मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया जो कि बहुत ही खूबसूरत है और इसकी फिनिशिंग, डोरी, ईच एंड एवरीथिंग इज़ टू गुड, ऑसम सेट। इसके साथ आपको मांग टीका मिलेगा, इसके साथ आपको प्यारे से इयररिंग्स मिलेंगे। अगर आप लोग भी इस पूरे सेट को ख़रीदना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मैं आपको प्राइस और लिंक कमेंट बॉक्स में भेज दूँगी। थैंक यू।